मौसम खराब है। कल मैं दिल्ली से आ रहा था तो टर्बुलेंस में फंस गया प्लेन, उसने बम मारा पूरा। बगल में एक लेडी जो सब चिल्लाने लगे। मैं चिल्लाता तब तक मेरी नजर उस लेडी पे चली, मुझे हंसी आ गई। डर मैं भी डर रहा था, लेकिन दूसरे का डर देखे मुझे मजा आ गया। मैनेजमेंट, मैं थोड़ा सा ऐसे कि डर थोड़ी रहा, आईएएस के टीचर है, लेकिन मुझे अंदर से पता था कि ये हो क्या रहा है। इसको बोलते हैं मैनेजमेंट। यही तो आर्ट है आपकी, यही तो स्पेशलिटी है आपकी।